نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو كما قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمد و ثناء درود و سلام کے بعد انتہائی واجب الاحترام بزرگ و دوستو اور سننے والی عزیز القدر بہنوں بندہ ناچیز نے قرآن پاک کی سورۃ الحشر کی ایک آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اور ایک حدیث شریف ناچیز نے پڑھی ہے جس کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حدیث شریف ان کتابوں میں ملے گی ابو داؤد شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 44 مسند احمد جلد 2 صفحہ 372 بیہقی شریف جلد 4 صفحہ 278 شرح سنہ جلد 1 صفحہ 237 کنز المال جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 952 مشکات صفحہ نمبر 32 ایک رسالہ نکلتا ہے غیر مقلدین حضرات کا اس کا نام ہے الاعتصام 13 اکتوبر 1980 کا یہ رسالہ ہے اس میں بھی یہ انہوں نے حدیث نقل کی ہے اور محمد بن قدامہ کی کتاب ہے المغنی جو سعودی عرب میں بیرونی ممالک کی وفود کے علماء کو تحفہ کے طور پر پیش کی جاتی ہے المغنی اس کی تیسری جلد کے صفحہ نمبر 521 پر وہ حدیث شریف ہے جو ابھی آپ نے سنی ہے آیت قرآنی میں خالق کائنات کا ارشاد ہو رہا ہے والذین جاؤوا من بعدہم اور وہ جو ان کے بعد آئے یقولون وہ عرض کرتے ہیں کہتے ہیں ربنا اغفر لنا اے ہمارے پروردگار ہمیں بخش دے ولإخواننا الذین سبقونا بالایمان اور جو ہم سے پہلے ایمان لائے ہمارے ان بھائیوں کو بھی بخش دے ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے لیے کینہ نہ رکھ
انك رؤوف الرحیم, ربنا انك رؤوف الرحیم, اے ہمارے پروردگار بے شک تو نہایت مہربان اور رحم فرمانے والا ہے. حدیث بھی جس کے راوی جناب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے انقطع عملہ, اس کے اعمال کا سلسلہ کٹ جاتا ہے, الا من ثلاثہ, لیکن تین ایسے اعمال ہیں, تین ایسی چیزیں ہیں جن کا سلسلہ مرنے والے سے کبھی نہیں کٹتا. نمبر ایک, صدقہ جاریہ, صدقہ جاریہ. نمبر دو, نفع دینے والا علم. اور نمبر تین, نیک اولاد جو اپنے ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کے لیے دعا کرتی ہے. یہ سیاستہ کی کتابوں میں سے کتاب ہے ابو داؤد. باقی کتابیں سیاستہ میں شمار نہیں ہوتی, لیکن وہ کتابیں بھی بڑی درست کتابیں ہیں. مسند احمد ہے, امام بخاری صاحب رحمۃ اللہ سے پہلے کی کتاب ہے, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کی کتاب ہے, بڑی خوبصورت کتاب ہے. ایسے ہی امام بحقی کی کتاب ہے, علام بغوی کی کتاب ہے. ان لوگوں نے بڑی محنت کی ہے اور بڑی محنت کر کے انہوں نے احادیث کا خزانہ جمع کیا ہے. آیت قرآنی میں بڑا واضح مضمون ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد خود فرما رہا ہے کہ وہ لوگ جو ان کے بعد آئے وہ عرض کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہمیں بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے آئے. یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب سے, اللہ تعالیٰ کی کتاب کے حکم کے مطابق ایک پیغام ہے کہ مرنے والوں کے لیے ان کے مرنے کے بعد ان کے لیے بخشش کی دعا کرنا. ہر دور میں کچھ ایسے الفاظ استعمال ہوتے ہیں کہ جو خاص اسی دور کے لیے رہے پھر بدلتے رہے. مثلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زارہ زمانہ حیات میں دعا کا لفظ, استغفار کا لفظ, یہ بہت استعمال ہوا ہے. پانی کا صدقہ, پھلوں کا صدقہ, یہ بہت استعمال ہوا ہے. ہمارے دور میں اس کو, ان ساری چیزوں کو ایک عنوان سے بیان کرتے ہیں, اس کا نام ہے ایصال ثواب. اور ایصال ثواب میں وہ تمام چیزیں موجود ہیں جو مختلف ناموں کے ساتھ احادیث کے اندر, قرآن مجید کے اندر ہے, جن میں یہ نام آپ سب کو یاد ہوں گے: دعا, استغفار, صدقہ, نظر, حج بدل, کنویں, پھل, مدارس, مساجد, جنازہ, تلاوت قرآن مجید, سلام, میت کے محاسن بیان کرنا, 100 آدمی کا جنازہ کی نماز پڑھنا, 40 کا نماز جنازہ پڑھنا, فوج شد آدمی کی خوبیاں بیان کرنا, یہ سارے عنوان احادیث کے اندر موجود ہیں. اس دور میں یہ عنوانات تھے, ہمارے دور میں یہ سارے کام ہوتے ہیں. عنوان مختلف ہو گئے, کل شریف, 10ویں کا ختم, 15ویں کا ختم, 40ویں کا ختم, سالانہ ختم, ان سب کا نام ایصال ثواب رکھ لیتے. غرض و غایت مرنے والے کے لیے دعا اور استغفار ہے, اس کی بخشش کے لیے اللہ کی بارگاہ میں التجا ہے. یہ جتنے بھی کام ہیں یہ سارے کے سارے کام مرنے والے کی بخشش کے لیے, استغفار کے لیے, اس کے درجات کی بلندی کے لیے. اور اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے خود بھی ایمان والوں کے لیے ایسا اہتمام کیا ہوا ہے کہ جس کا کوئی بھی کلمہ پڑھنے والا انکار نہیں کر سکتا. یہ آیت ہی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب یہ کہہ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کا پیغام ہے کہ انہوں نے کہا
जो पहले आए बाद वाले आए, बाद वाले पहलों के लिए कहा कि या अल्लाह हमें बख्श दे, हमसे पहलों को बख्श दे। कुरान मजीद में सूरत अल मोमिन की आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला ने एक बात इरशाद फरमाई है, वो ही बड़ी अहमियत की हामिल है। अल्लाह ताला की हर बात अहमियत की हामिल है और बड़े ईमानी नूर से वो किताबें पढ़ने वाले चीजें पढ़ने वाली हैं। और अल्लाह को इला मानकर तासुब, हसद और कीने को छोड़ के उन बातों में गौर करने की जरूरत है। सूरतुल मोमिन के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, अल्लज़ीना यहमिलुल अर्श, वो जो अर्श उठाते हैं यानी मलाइका, अर्श के उठाने वाले फरिश्ते, वमन हौलहू और जो अर्श के इर्द गिर्द हैं, जो अर्श का तवाफ करते हैं, वो क्या करते हैं? अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, वो अपने परवरदिगार की हम्द के साथ तस्बीह बयान करते हैं। तस्बीह भी बयान करते हैं और हम्द भी बयान करते हैं। वह यूमिनूना बिही, और उस पर ईमान भी रखते हैं। वह यस्तगफिरून, और वो इस्तिगफार भी करते हैं। किसके लिए इस्तिगफार करते हैं? लिल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों के लिए। ये फरिश्ते जब से अर्श बना है तब से ये काम कर रहे हैं, अर्श को उठा रखा है, अर्श का तवाफ कर रहे हैं, अल्लाह ताला की हम्द बयान कर रहे हैं, अल्लाह ताला की तस्बीह पढ़ते हैं, अल्लाह ताला पर ईमान रखे हुए हैं और ईमान वालों की बख्शिश के लिए दुआ कर रहे हैं। चाहे वो ईमान वाले जिंदा हैं या ईमान वाले फौत हो गए। लिल्लज़ीना आमनू, इसमें जिंदों की कंडीशन नहीं है कोई कि जिंदों के लिए दुआ करेंगे, मरने वालों के लिए दुआ नहीं है। जो भी ईमान वाला है वो फरिश्ते जो है वो अल्लाह के हजूर ये दुआ कर रहे हैं। और सिर्फ इसी दुआ पर बस नहीं, बल्कि वो ये भी कहते हैं, रब्बना, ए हमारे रब, वसीत कुल शैन रहमत व इल्मा, या अल्लाह तेरी रहमत और इल्म जो है इसमें हर चीज समाई हुई है। और फ़ग़फ़िर, ए परवरदिगार बख्श दे किनको? लिल्लज़ीना ताबू, जो सच्ची तौबा करने वाले हैं, वत्तबऊ सबीलका, और जिन्होंने तेरी राह को इख्तियार कर लिया। और फिर कहते हैं, वकीहिम अज़ाबुल जहीम, या अल्लाह इनको दोज़ख़ के अज़ाब से बचा ले। ये 24 घंटे अल्लाह ताला के हजूर फरिश्ते दुआ कर रहे हैं, क्योंकि एक ही आयत में, एक ही तर्ज में, एक ही सीगे के साथ वो सारी बातें चल रही हैं। यानी युसब्बिहून, योमिनून, यस्तगफिरून, यानी ये चल रही बात। वो तस्बीह पढ़ते हैं, हम्द बयान करते हैं, ईमान रखते हैं और ईमान वालों की बख्शिश की दुआ करते हैं। ये दुआ और इस्तिगफार। लेकिन एक बात जो काबिल तवज्जो है वो ये है कि जहां कहीं भी आप कुरान मजीद में बख्शिश की दुआ का जिक्र सुनेंगे, साथ ईमान की शर्त बयान होगी। इसलिए कि बख्शिश सिर्फ ईमान वाले के लिए, काफिर, मुशरिक, आखिरत के मुनकिर, दहरिये, नेचरी, मुनाफिक, किसी की बख्शिश नहीं। बख्शिश सिर्फ ईमान वालों की है। और अल्लाह ताला की ज़ात पाक ने काफिरों का, मुशरकीन का और मुनाफिकीन का कुरान मजीद फुरकान मजीद में बड़े वाज़े कलिमात में जिक्र फरमाया है कि इनके लिए ना इस्तग़फ़ार है और ना इनके लिए नमाज है। और एक आयत मुबारक में अल्लाह तबारक व ताला ने मुनाफिकीन के बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व सहाबी मुबारक वसल्लम को इरशाद फरमाया है कि महबूब अलैहिस्सलाम, वला तुसल्ली अलैहिम, जब ये मुनाफिक मर जाए तो इनकी नमाज नहीं पढ़नी। वला तुसल्ली अलैहिम, जब मर जाए इनकी नमाज नहीं पढ़नी। ये मुस्तकिल तौर पर पाबंदी है, मुशरिक, काफिर, मुनाफिक, किसी की भी नमाज जनाजा नहीं। जनाजे की नमाज सिर्फ मोमिन की होती है।
मरने वाला पब्लिक में कलमा गो मशहूर होता है, इसलिए लोग जनाजे की नमाज पढ़ते हैं। लेकिन बख्शिश की होती है जो मोमिन है, मुनाफे की नहीं होती। ना मुनाफे के लिए दुआ कबूल होती है और ना इस्तगफार कबूल होती है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो हमें नमाज जनाजा का हुक्म दिया है, कुरान पाक में इसका हुक्म आता है, सूरतों में हुक्म आता है, उसमें हम जो दुआ करते हैं उस दुआ में भी हम खसूसी तौर पर इस बात का एहतमाम करते हैं कि ईमान का जिक्र करते हैं, क्योंकि ईमान की बुनियाद पर ही ये सारी बातें। जहां हम सूरत इब्राहिम की दुआ पढ़ते हैं, रब्बी जअलनी मुकीम अस्सलात व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, रब्बना फ़िली वले वालिदैया वलील मोमिनी, ईमान वालों के लिए। और ये जो वले वाले दिया है, इसमें भी एक खास बात तवज्जो तलब है कि एक आदमी का एक वालदेन काफिर है, अब वो पढ़कर वले वाले दिया, उसको हम रोक नहीं सकते वले वाले दिया की आयत पढ़ने से कि ये तुम रब्बा ना आते ना पढ़ लो। इसलिए कि वले वाले दिया में दादा भी आ जाता है, परदादा भी आता है, और चलते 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 आखिर में आदम अलैहिस्सलाम आ जाते हैं। असल वालिद सारी कायनात के वो है, सबके बाप वही है ना। तो फिर ये आयत जो है अखीर तक तलाश कर लेगी कौन मोमिन है, मोमिन तक पहुंच जाती है। अब ये जरूरी नहीं है कि अगर एक आदमी का शख्स, एक आदमी का वालिद जो है वो काफिर है और वालदा काफिर है तो ये दुआ ना पड़े, नहीं, उस दुआ का असर जो है पीछे चला जाएगा। जहां कोई मोमिन होगा उसकी नस्ल के अंदर ये दुआ उसको असर करेगी, और आखिर में अगर कोई भी नहीं मिलता कहीं जाकर तो मिलेगा ना, आदम अलैहिस्सलाम तो है ही है ना जी। तो आदम अलैहिस्सलाम के हक में ये हमारी तरफ से तोहफा हो जाएगा। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिदैन के लिए दुआ की, हजरत नूह अलैहिस्सलाम भी उनकी दुआ अल्लाह ताला की ज़ाते पाक ने बयान फरमाई है, और वो दुआ भी जनाब नूह अलैहिस्सलाम ने जो फरमाई है उसमें उन्होंने अपने वालिदैन का उस दुआ के अंदर जिक्र फरमाया, रब इग़फिर ली वले वालिदैया वले मन दखल बैती मोमिनौ वलिल मोमिनीना वल मोमिनात। अपने मोमिन वालिदैन का जिक्र किया है और आगे मखलूक में मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों का भी जिक्र फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वबारक वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मरने वालों के लिए बेहतरीन तोहफा उनके हक में इस्तिग़फार है। दुआ और इस्तिग़फार बेहतरीन तोहफा है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम्हारे मरने वाले तुम्हारी दुआओं का ऐसे इंतजार करते हैं जैसे प्यासा पानी का इंतजार करते हैं, और जब उस दुआ का सिला कब्र में उसको मिलता है तो कब्र वाला पूछता है कि या अल्लाह ये किन अमाल की बरकत से ये मुझे इनाम दिया जा रहा है। तो अल्लाह ताला फरमाता है क्या तूने पीछे बाप माँ औलाद दोस्त छोड़े थे, तो जिसने जो छोड़े होते हैं वो कहता हाँ वाला मेरे माँ बाप थे, बीवी बच्चे थे, फलां फलां जो भी था पीछे वो बयान करता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है उन्होंने दुआ की है, मैंने तुम्हें उनकी दुआओं का समरा अता फरमाया। लेकिन ये बात पहली और बुनियादी बात है, ये सब ईमान वालों के लिए, सब ईमान वालों। और अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फैसला दिया है, ये कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयात की रोशनी में एक वाक्या अहादीस में मिलता है। जनाब सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम व तहियत व सना आप के पास एक सहाबी आते हैं, जनाब हजरत अम्र इब्न अल-आस। इसे बयान किया है सहवे अबू दाऊद, सुन अबू दाऊद में इसको लिखा गया है, जिल नंबर 2 सफा 43, बहकी शरीफ जिल 6 सफा 279, अलमुगनी जिल 3 सफा 512 521, और मिश्कात शरीफ सफा 244। क्या लिखा है
कि एक शख्स था जो सारी उम्र कुफर करता रहा, बड़ा अमीर आदमी था, बड़े गुलाम थे, बड़े गुलाम बड़ी दौलत थी, बड़े ऊंट थे, जायदाद थी, बागात थे, नौ मुलाजिम, बड़ा कुछ था उसके पास। उसने मरने से पहले यह वसीयत की कि मेरी तरफ से मेरे मरने के बाद 100 गुलाम आजाद कर देना। मौत एक ऐसी रियलिटी है कि जिसका कोई भी इनकार नहीं करता, काफिर भी मौत को मानते हैं। मरने के बाद क्या मामलात है वो सिर्फ मोमिन मानता है, काफिर नहीं मानता, मुशरिक नहीं मानता, ईमान वाले मानते। तो वो एक इंसान होने के नाते से उसने कहा कि मेरे बाद तू 100 गुलाम आजाद कर देना। जब मरा तो उसके एक बेटे ने जिसका नाम हजरत हशाम आता है, जो कदीम उल इस्लाम है, उन्होंने 50 गुलाम आजाद कर दिए और अपने भाई से कहा कि भाई मैंने अपने हिस्से के 50 गुलाम आजाद कर दिए, अब तू अपने हिस्से के 50 गुलाम आजाद कर। उसने कहा कि भाई आपको मालूम है कि हमारे वालिद जो थे वो मुसलमान नहीं थे। उन्होंने कहा यार वो तो ठीक है लेकिन उसकी वसीयत भी तो है ना, और फिर ये जो उसने हमें इतना एहतमाम करके दिया है उसकी वजह से हमारे पास सारा मारा दौलत है। उन्होंने कहा ठीक है, वो इंसान था, उसने सारा कुछ किया है, लेकिन ये आखिरत का मसला जो है ये ईमान की बुनियाद पर चलता है। चलो ऐसे करता हूं, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछता हूं, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये साथ फरमाया कि ठीक है तुम गुलाम आजाद कर दो तो मैं आजाद कर दू। चुनाचे हजरत अम्र इब्न लात रजी अल्लाह तआला अन्हु बारगाह रसालत इमाम अलैहि सलातु वसलाम में हाजिर होते, अर्ज करते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको मालूम है कि मेरे वालिद गरामी मुसलमान नहीं थे लेकिन मरने से पहले उसने वसीयत की है कि मेरी तरफ से 100 गुलाम आजाद कर देना, भाई साहब ने 50 गुलाम आजाद किए, अब आप मुझे हुक्म फरमाए मैं क्या करूं। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कलेमात इरशाद फरमाए आज तक वो किताबों के अंदर है, किसी ने उनको काटा नहीं है और अब काटने का वक्त भी कोई नहीं है, वक्त गुजर चुका है जी, ये रकम हो चुकी है, बात ऐसी रकम हो चुकी है कि इसको खुलासा करके अगर कोई किसी इन किताबों का खुलासा बयान करे तो हो सकता है इस हदीस को नकल ना करे, लेकिन जब ये किताबें मिनोन छपेंगी पूरी की पूरी तो फिर इसको निकाला नहीं जा सकता जी। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फरमाया लौ काना मुस्लिमा फातकतुम अनहु औ तसद्दकतुम अनहु औ हजतुम अनहु बलगहु ज़ालिक, फरमाया अगर तेरा बाप मुसलमान होता तू उसकी तरफ से गुलाम आजाद करता, तू उसकी तरफ से सदका करता, तू उसकी तरफ हज करता तो तेरे हर अमल का सवाब तेरे बाप को पहुंचता अगर वो मुसलमान होता, अगर वो मुसलमान होता। ये लफ्ज जो है ये काबिले तवज्जो है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फैसला दिया है कि अगर वो मुसलमान होता तो सदका करता, तो गुलाम आजाद करता, तू हज करता तो तेरे वालिद को इनके सबब सवाब मिलता। तो दूसरा मतलब क्या है कि चूंकि मुसलमान नहीं है इसलिए कोई उसको किसी अमल का सवाब नहीं है। ये हदीस शरीफ, ये एक फैसला करने वाली हदीस शरीफ है कि अगर कोई शख्स ये कहता है कि नहीं जी मरने के बाद कोई सवाब नहीं मिलता तो वो बताना चाहता है कि जिसके बारे में वो कह रहा है वो मुसलमान नहीं है। ये मोमिनों के बारे में लौ काना मुस्लिमा, अगर मरने वाला मुसलमान होता तो फिर सवाब पहुंचते और छोटे छोटे अमल का भी उसको सवाब पहुंचता। अगर मरने वाला एक बाग लगा गया, बाग ये हदीसों में ये बागात का और बागात के फलों का बड़ा मजमून आता है, अगर मरने वाला अपनी जिंदगी में कोई बाग लगा गया है और उस बाग से परिंदे खा जाते या कोई चोर चोरी कर लेता है फल तोड़ के खा जाता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला बाग लगाने वाले उसको सवाब देता है। जिसने वो बाग लगाया ना उसको पता ही नहीं कि तोते खा गए, जानवर परिंदे खा गए, लेकिन अल्लाह ताला उसके नामे माल में इजाफा फरमाता है।
لیکن یہ کنڈیشن کس چیز کی ہے؟ ایمان کی، ایمان کی کنڈیشن سے. استغفار بھی ایمان سے ہے اور دعا بھی ایمان کے ساتھ ہے جی. اچھا ہمارے معاشرہ میں یہ چلتا ہے، جب کوئی مر جاتا ہے تو سڑکوں پر، گھروں کے دروازوں کے سامنے دریاں بھی جاتی ہیں، لوگ بیٹھ جاتے ہیں جی. اور وہاں بیٹھنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ پتہ لگ جائے یہاں کو مر گیا. پھر دوسرے دن پھر لوگ بیٹھتے ہیں، پھر تیسرے دن پھر بیٹھتے ہیں. کہ بنیادی طور پر سوگ 3 دن ہوتا ہے، 2 دن نہیں ہوتا، 3 دن ہوتا ہے. یہ حدیث شریف بڑا واضح مضمون ہے. 3 دن تک وہ گلیوں محلوں میں بیٹھے رہتے ہیں لوگ. اب وہاں کیا ہوتا ہے؟ کچھ لوگ تو وہاں بیٹھ کر کل شریف پڑھتے ہیں، قرآن شریف پڑھتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، اور ہر آنے والا کہتے دعا کرو جی، ہر آنے والے کہتے دعا کرو جی. ایک یہ قسم کے لوگ ہیں. ایک قسم کے وہ لوگ ہیں جو اخبارات پڑھتے ہیں اور مرنے والے گھر آ کر اخبارات سے عورتوں کی شکلیں دیکھتے ہیں، فوٹو دیکھتے ہیں اخبارات سے جی، اور چگلیاں کرتے ہیں، غیبتیں کرتے ہیں، طعن و تشنیع کرتے ہیں، برائی بیان کرتے ہیں. ایک اخبارات پڑھتے ہیں، عورتوں کو دیکھتے ہیں، غیبتیں کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، چگلیاں کرتے ہیں، طعن و تشنیع کرتے ہیں، بہتان بازی کرتے ہیں. اور ایک جو ہے وہ کل شریف پڑھتے ہیں، درود شریف پڑھتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، قرآن شریف پڑھتے ہیں، لیکن اخبار پڑھنے والے ان کو برا کہتے ہیں. اخبار پڑھنے والے کل شریف پڑھنے والے کو برا کہتے ہیں. حال اخبار پڑھنا تو کوئی مرنے کے بعد اخبار پڑھنا کون سی سنت زندہ ہو رہی ہے؟ کل شریف کا تو ثبوت قرآن پاک سے ملتا ہے، حدیث پاک سے ملتا ہے نا، کہ یہ قرآن پاک کی سورت ہے، اس کا پڑھنے سے ثواب ملتا ہے. محمد قدامہ نے یہ جو کتاب لکھی ہے المغنی جی، اس کی 3 جلد کے صفحہ 518 پر یہ واقعہ لکھا ہے. کہتے ہیں امام احمد بن حنبل علیہ رحمہ سے روایت ہے کہ یہ انہوں نے قبر کی بات کی ہے، مرنے کے بعد جب تم اذا دخلتم، جب تم داخل ہو جاؤ کہاں؟ المقابر، قبرستان میں. اقرؤ آیت الکرسی، تو آیت الکرسی پڑھو. بولا ثلاثہ مراتب قل ھو اللہ احد، اور 3 دفعہ قل ھو اللہ شریف پڑھو، الحمد شریف پڑھو، اور آیت الکرسی پڑھو، اور 3 دفعہ قل شریف پڑھو، اور پھر یہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ یا اللہ اس کا ثواب جو ہے ان قبروں والوں کو عطا فرما. کتابوں کے اندر دعا کا ذکر آتا ہے، اخبارات کا نہیں آتا، غیبت کا نہیں آتا، چگلی کا نہیں آتا کہ مرنے والوں گھر جاؤ اور باہر دریاں بچھا کے چگلیاں کرو، غیبتیں کرو، تومتے لگاؤ اور الزام تراشیاں کرو، جھوٹ بولو، یہ کرو وہ کرو، یہ کہیں نہیں آتا. لیکن دعا کا آتا ہے، اور خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام و تحیت و ثنا، آپ جب کبھی کوئی صحابی فوت ہو جاتے تھے تو نبی محترم علیہ الصلوۃ والسلام آپ ان کے ہاں تشریف لے جاتے، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام وہاں گھر میں جا کر بیٹھتے. گھر میں بیٹھنے کے بعد پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے لیے جو مر گیا ہوتا تھا اس کی بخشش کی دعا کرتے تھے. امام مسلم نے، صحیح مسلم نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ حضرت معاذ ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان کا انتقال ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے دن یا تیسرے دن ان کے گھر تشریف لے گئے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے، صحیح مسلم جلد 2 صفحہ 67 اور 68، بیقی شریف جلد 6 صفحہ 83، جلد 8 صفحہ 214، دارقطنی جلد 3 صفحہ 92، ان کتابوں کے اندر یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ دوسرے یا تیسرے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ ابن مالک رضی اللہ عنہ کے گھر گئے. صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے افسوس کے لیے، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے پاس بیٹھ گئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فقال، آپ نے فرمایا استغفروا لمعاذ ابن مالک، کہ معاذ بن مالک کے لیے دعا کرو بخشش کی. اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی کہ یا اللہ معاذ بن مالک کی بخشش فرما. اور آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم
जब दुआ फरमाया करते थे, तो सुनन अबू दाऊद में अदाब दुआ में ये बात मौजूद है कि आका अलैहिस्सलाम दुआ फरमाने के बाद अपने नूरानी चेहरे मुबारक पर अपने नूरानी हाथ मुबारक भी फेरा करते। लेकिन किसी रिवायत में ये नहीं है कि आपने ऐसे कर कैसे किया, किसी में नहीं, किसी में नहीं, ऐसे कर कैसे कभी नहीं किया। और मरने वालों के लिए आपने दुआ फरमाई है बाकायदा और उनके बाद फरमाई है। हदीसी में आता है कि जब हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने चचा के साथ एक जिहाद में तशरीफ ले गए और अल्लाह ताला की शान उनको अल्लाह ताला ने उनके चचा को उस जिहाद में शहादत का जाम अता फरमाया और उन्होंने अपने भतीजे से कहा कि तुम जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाना तो आका करीम अलैहिस्सलाम से गुजारिश करना कि मेरे लिए दुआ फरमाए। चुनांचे हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए तो उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे चचा जी ने आपसे गुजारिश की थी कि मेरे लिए दुआ फरमाइए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ के लिए हाथ उठाए यहां तक कि आपकी बगलों की सफेदियां जाहिर हो गई। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआया कलिमात इरशाद फरमाए वो अहादीस के अंदर मौजूद है। अल्लाह ताला के नबी पाक से फरमाया कि अल्लाह माग़फिर लुबैद इब्न आमिर, ए मेरे अल्लाह उबैद अभी आमिर की बख्शिश फरमा। ये आपने मरने के बाद दुआ की और हाथ उठाकर दुआ की, ये बड़ा वसी मजमून है। मरने वालों ने हम पर को जुल्म नहीं किया मरने के बाद, हमें उनसे मोहब्बत की जरूरत है, हमारे उन पर हकूक है। किसी का बाप मरता है, किसी की मां मरती है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लोगों अपने माँ बाप के मरने के बाद भी उन पर एहसान किया करो, उसे सुरुख नहीं छोड़ना मरने के बाद। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अपने वालिदैन के साथ मरने के बाद क्या उसे सुलूक करें? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, नंबर एक, ये अबू दाऊद शरीफ में और इमाम बुखारी की किताब है अलैहिरहमा अल आदबुल मुफ़रद, उसके अंदर उन्होंने नकल फरमाया कि नंबर एक, उनकी जनाजे की नमाज पढ़ो, नंबर दो, उनके लिए दुआ करो, नंबर तीन, उनके हक़ में इस्तग़फ़ार करो, नंबर चार, उनकी वसीयतों पर अमल करो, नंबर पांच, उनके कर्जे अदा करो, और नंबर छह, उनके मरने के बाद जिंदगी में जो ताल्लुकात कायम थे, रिश्तेदारियां थी, बहन भाई थे, दोस्त अहबाब थे, उनको कता नहीं करना। फरमाया कि अपने माँ बाप के मरने के बाद अपने वालदैन के अजीजों, रिश्तेदारों, दोस्तों और माँ की सहेलियों के साथ बदस्तूर अच्छा सलूक जारी रखो। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना अमल बड़ा कमाल हमारे लिए एक बेहतरीन मरने के बाद वालों के लिए दुआओं और इस्तग़फ़ार का और तोहफे पेश करने का नमूना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाहे बगाहे बकरी ज़बह करते, वो जानवर जी, और ज़बह करने के बाद उसकी खाल उतराते और उसके गोश्त के टुकड़े करते, और गोश्त के टुकड़े करने के बाद आगा करीम अलैहिस्सलाम फरमाते, ये टुकड़ा फलां को दे आओ, ये टुकड़ा फलां बीवी को दे आओ, ये फलां बीवी को दे आओ। मरने ये आका सल्लम ज़बह करने के बाद गोश्त के टुकड़े अपनी ज़ौजा मुताहरा उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के विसाल के बाद आपका ये अमल मुबारक था। एक दिन सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये किन ख़वातीन को गोश्त भेजते हैं? तो नबी मोहतरम अलैहिस्सलाम फरमाया कि ये जितनी बीबियाँ गोश्त भेजता हूँ ना, ये मेरी ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह की सहेलियाँ हैं, और मेरी ज़ौजा मुताहरा रज़ी अल्लाह अन्हा इनसे अच्छा सलूक रखती थी, तो मैं उनके सलूक को बरकरार रखे हुए। ये मरने के बाद सलूक है, और अगर मरने के बाद कुछ ना होता तो आकर से तो कभी ऐसा ना कर। और सबसे पहले तो नमाज जनाजा ही ना पढ़ी जाती, क्योंकि नमाज जनाजा भी जो है मरने के बाद पढ़ते हैं, पहले नहीं पढ़ते। जब मरने जनाजे की नमाज पढ़ते हैं मरने के बाद, दुआ तो हो गई ना, तो एक दुआ क्या, दो दुआ क्या, सौ दुआ कर ले। कोई दुआ पर पाबंदी लगी रहे कहना कि दो दुआएं नहीं करनी। कभी हम गौर करें जी, और कभी हम नमाज जनाजा ही को गौर करें,
कि नमाज जनाजा जो हमारे आका अलैहिस्सलाम ने हमें पढ़ने का हुक्म दिया उसमें जो दुआ पढ़ी जाती है उस दुआ के कलेमात क्या है, कितनी वसत रखती है वो दुआ कि जनाजा में एक मर्द का एक औरत का पढ़ रहे हैं और दुआ में क्या करते हैं, अल्लाह मख़फ़िल हैयना, ऐ मेरे अल्लाह ऐ हमारे अल्लाह हमारे जिंदों को बख्श दे, ये दुआ हम कर रहे हैं अपने जिंदों के लिए बख्शिश की दुआ कर रहे हैं, या अल्लाह हमारे जिंदों को बख्श दे, वह मैयत है ना हमारे मुर्दों को बख्श दे, जनाजा तो एक का बड़ा है सामने एक ही चार पाई है, ज्यादा दो तीन चार होंगे कभी दो चार जनाजे इकट्ठे आ जाते हैं, तो ये जो मैयत है ना ये कौन है, अगर मरने वालों के लिए दुआ ना होती कि उनके मरने के बाद दुआ नहीं करनी चाहिए तो फिर ये जनाजे की नमाज की दुआ क्या है, ये पर्टिकुलरली उसके लिए तो नहीं हो रही, खास उसके लिए तो नहीं हो रही, ये तो जमी जिंदों के लिए और जमी फौशुदा के लिए दुआ है, अल्लाह मख़फ़िल हैयना व मैयतना, सिंपल सी ये दुआ होनी चाहिए थी कि या अल्लाह इसको बख्श दे बस दैट्स ऑल खत्म, लेकिन नहीं आका अलैहिस्सलाम ने कितनी तरतीब फरमाई है, अल्लाह मख़फ़िल हैयना या अल्लाह हमारे जिंदों को बख्श दे, व मैयतना या अल्लाह हमारे मुर्दों को बख्श दे, ऐसे ही है ना जना, व शाहिदना हमारे हाजिर को बख्श दे, व गायबना हमारे गायब लोगों को बख्श दे, व सगीरना हमारे छोटों को बख्श दे, व कबीरना हमारे बड़ों को बख्श दे, व जकरना हमारे मुजक्करों को बख्श दे, व उनसाना हमारी औरतों को बख्श दे, अल्लाहुम्मा मन आहया तो मिन्ना फाइन अल इस्लाम, या अल्लाह जो हम में से जिंदा है इनको इस्लाम पर जिंदा रख, व मन तवफ्फ तो मिन्ना फतवफ्फ अल ईमान, और जिनको तू फौत करे उनको ईमान के साथ फौत फरमा, तो ये तो सारे जहान के लिए दुआ आ गई। अब ये देखें कि एक जनाजे की नमाज अब पढ़ी है तो पांच मिनट के बाद एक और जनाजा आ गया फिर भी यही पढ़ेंगे ना दुआ, तो क्या उसमें इसको डिलीट कर देंगे इन कलेमात को, या पुराने मुर्दों को ना बख्शना स्नेह को बख्श दो, ये वर्ड्स डिलीट कर देंगे उसमें, उसको खारिज कर देंगे निकाल देंगे, हर पांच मिनट के बाद जनाजा कब्रस्तानों में आ रहा है जी, हर मिनट के बाद 10 मिनट के आध घंटे के बाद आ रहा है, ये दुआ पढ़ी जाती है जिसमें पहलों की बख्शिश पहले दुआ हो रही, पहलों की बख्शिश की शुरू में दुआ हो रही, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने तो उम्मत पर इतना करम फरमाया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब तुम मरने वाले की तारीफ करते हो ना तो अल्लाह ताला इसका भी उसे सवाब अता फरमाए, मरने वाले को सवाब पहुंचता है। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, निसाई सी की हदीस है, जिल्द नंबर 1 सफा 273, इब्ने माजा सफा 108, मुस्नद अहमद जिल्द 2 सफा 528 और अबू दाऊद जिल्द 1 सफा 105। अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि लोग एक जगह खड़े थे बैठे थे, एक जनाजा गुजरा, फसलू अलैहा खैरा, तो लोगों ने बड़े अच्छे कलेमात से उसको याद किया, तारीफ की उसकी कि क्या कमाल आदमी था, ये बहुत अच्छा आदमी था, इसके मामलात अच्छे थे, इबादत अच्छी थी, हम साइंस सलूक अच्छा था, मेल बर्तन अच्छा अच्छा था, ये बहुत नाइस आदमी था, बहुत अच्छा और वह कमाल आदमी था, और किसी को अजियत नहीं पहुंचाता था न जुबान से न हाथ से, बड़ा बेहतरीन मुसलमान था। फ़क़ल रसूल से वजबत, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वजबत, सही मुस्लिम में आता है वजबत वजबत वजबत, तीन दफा फरमाया। फिर एक और जनाजा गुजरा, फसलू अलैहा शर्रा, तो लोगों ने उसकी बुराई बयान की, बहुत बुरा आदमी था, अच्छा आदमी नहीं था, ये बद किरदार आदमी था, ये फासिक व फाजर था, वही कई उन्होंने कलेमात कहे होंगे क्योंकि हदीस में आते हैं बुरे अंदाज में उसका जिक्र किया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वजबत, सहाबा किराम रजी अल्लाह अन्हुम जो थे वो बड़े हैरान हुए कि आका अलैहिस्सलाम ने उसके लिए भी ये फरमाया, इसके लिए ये फरमाया। अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपने पहले के लिए वजबत फरमाया और इसके लिए वजबत फरमाया,
क्या वजाबत आपने इरशाद फरमाया, इसके माने क्या है? फरमाया जिसकी तुमने तारीफ की, जिसकी तुमने तारीफ की उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई, और जिसकी बुराई बयान की उसकी दोजख वाजिब हो गई। और फरमाया मेरी उम्मत जमीन पर अल्लाह की गवाह है, जो ये कह देती है अल्लाह ताला वैसे ही कर देता है। तो फिर अब हालात में अगर इसकी तारीख का मुताला करेंगे तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को फिर इसके बाद चेंज आती थी ना मामलात में, एक काम किया है और फिर उसकी चेंज उसको चेंज कर दिया, फिर एक काम फिर उसको चेंज कर दिया, तब्दीली होती रहती थी और आने वाला काम पिछले काम को मंसूख करता रहता था। तो जनाब हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रबी अल्लाह सी रिवायत है, इसे सुन्न अबू दाऊद ने, इमाम तिरमिजी ने, इमाम बहकी ने, अल्लामा बगवी रहमतुल्लाह ने, इमाम तबरानी रहमा ने, कई मुहद्दिसीन ने अपनी अपनी किताबों के अंदर ये वाकया नकल फरमाया है कि आका अलैहिस्सलाम फरमाया उस्कुरु महासिन मौताकुम, ए लोगो याद रखो अपने मरने वालों की खूबियां बयान किया करो, अपने मरने वालों की खूबियां बयान किया करो, तुम्हारा खूबियां बयान करने से मरने वाले का फायदा है, मरने वाले का फायदा। क्यों? कि तुम गवाह हो अल्लाह ताला के, जब तुम उसकी तारीफ करोगे उसको फायदा हो जाएगा। फिर अहदीस में सैयद आयशा सिद्दीका हमारी अम्मा जी हजूर उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा मिन मैयतिन युसल्ली अलैहि उम्मतु मिनल मुस्लिमीन यबलगूना मिया, कि जब किसी ईमान वाले की नमाज जनाजा में शरीक लोग 100 तक पहुंच जाते, यानी 100 के करीब 100 आदमी जब एक शख्स की नमाज जनाजा पढ़ते हैं, कुल्लुम यशफ़ऊ लहू, तो वो तमाम के तमाम जो है उसकी शफात का सबब बन जाते। यानी 100 आदमियों की नमाज जनाजा पढ़ने से मरने वाले को फायदा होता है। एक हदीस शरीफ में आता है कि 40 का भी फायदा होता है, 40 बंदे का नमाज जनाजा पढ़े तो 40 का फायदा होता है। मोमिन मोमिन हो, मोमिन पीछे खड़े भी मोमिन होने चाहिए, मोमिन की कंडीशन है, मुशरिक नहीं, काफिर नहीं, मुनाफिक नहीं, मुनकरीन खत्म नबूवत नहीं, मोमिन जिनका ईमान सही है। और हजरत मालिक बिन हुबैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, उनका क्या अमल मुबारक था, क्या वो कमाल इंसान थे। इमाम तिरमिजी ने जामे तिरमिजी में उनका वाक्य लिखा है, जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 200, कंजुलमा अलामा हिंदी रहमतुल्ला लिखते हैं, जिल्द नंबर 15 सफा नंबर 582। इमाम इब्न माजा कसवीनी रहमा ने सुन्न इब्न माजा में लिखा है इसको, सफा नंबर 108। सन मिशकात ने भी इसको नकल किया है सफा नंबर 147 पर, कहते हैं मालिक इब्न हुबैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क्या करते थे कि आप जब किसी जनाजे में जाते ना तो कोशिश करके 3 सफे बनाते, अगर थोड़े से थोड़े आदमी होते, कम अज कम 10 बंदे हैं तो एक को इमाम और 3 3 के 3 सफे, 3 सफे जरूर बनाते हो। तो लोग उनसे कहते यार ये तुम इस क्या निजाम के अंदर क्या तुम करते हो कि तुम जब कुछ जनाजा 3 सफे जरूर बनाते हो। तो फरमाने लगे मैंने अपने आका अलैहिस्सलाम से सुना है, मन सल्ल अलैहिस्सलाम सफूफिन फकद औजबा, के जिसकी नमाज जनाजा में 3 सफे होती हैं उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाए। आप देखो कहां 100, कहां 40 और कहां 3 सफे, और 10 की 3 सफे बन जाती है, यानी 10 की 7 की भी बन जाती है, एक इमाम और हर सब में 2 बंदे, और 3 बनानी चाहिए, 3 का फायदा मरने वाले को पहुंचता है। अभी हम बुखारी रहमतुल्लाह ने लिखते हैं कि मरने वाला फायदे तो लेते लेता है, मरने वाला फायदे भी देता है, मरने वाला फायदे भी देता है। ये सही बुखारी में किताबुल जनाज में लिखा हुआ है। क्या फायदे देता है? इमाम बुखारी साहब ने सही बुखारी से नकल किया है कि जब कोई मुसलमान किसी ईमान वाले की नमाज जनाजा पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व ताला जनाजा पढ़ने वाले को ओहद पहाड़ के बराबर सोना तकसीम करने जितना सवाब अता फरमाते। लो जिंदा इमाम की भी से नमाज पढ़ो तो 27 और 25 नमाजों का सवाब, और इमाम फौत हो जाए उसकी जनाजे की नमाज पढ़ो
तो उहद पहाड़ के बराबर सोना तकसीम करने के बराबर सवाब। मालूम होता है कि मरने वाले फायदा देते हैं बड़ा, ये तो कितना फायदा है। और फिर एक और आगे स्थान है, पर मैं अगर उसकी कब्र पर चले जाओ और उसकी कब्र की मंजिलें भी बनाओ, कब्र में दाखिल करो, ऊपर ईंटें रखो या जैसे भी कोई चीज रखी जाती है, लकड़ियां रखी जाती हैं, फिर उसकी मिट्टी चढ़ा दो, फिर उसके ऊपर जनाब अली पानी का छिड़काव कर दो, और फिर कोई ऊपर बूटा लगा दो, है जी पौधा लगा दो, कोई जनाब अली वो फूल वगैरह कोई ऐसे पानी छिड़काव कर दो, और उसकी कब्र की तकमील तक वहां रहो, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फिर दो पहाड़ के बराबर सवाब। अभी तो सिलसिला और चलना है। नबी करीम अलैहिस्सलाम तहियत वसना के पास सहाबा किराम आते थे और अपने मरने वालों के लिए पूछा करते थे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा फला अजीज फौत हो गया, फला अजीज फौत हो गया, तो आप हमें बताएं कुछ करें तो उसको फायदा होगा या नहीं होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते तुम जो करोगे ना उनको फायदा होगा, फिक्र ना करो। ये निसाई शरीफ जिल्द 2 सफा 132, अबू दाऊद जिल्द 1 सफा 243, मिस्कात सफा 169, तहसील बारी सरा बुखारी जिल्द 4 सफा 22, अल इत्तिसाम रसाला 24 अक्टूबर 1980, इन तमाम किताबों और रसायल में ये हदीस नकल है। क्या कि हजरत साद रज़ियल्लाहु अन्हु की वालदा का इंतकाल हुआ, तो बारगह रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं इन्नहु मसादिन मातत, साद की मां जी फौत हो गए, फई सदका थे अफजल, कौन सा सदका अफजल है? कौल मा आका अलैहिस्सलाम फरमाए पानी बेहतरीन सदका है। तो उन्होंने कुआं खुदवाया और कुआं खुदवाने के बाद उस पर एक तख्ती लगा दी, हाज़िल उम्मे सादिन, कि यह कुआं जो है साद की मां के लिए है, कि जो यहां से पानी पीता जाए साद की मां को दुआ देता चला जाए। मरने के बाद कुआं लगा दिया उनके नाम का, तो लोग पानी पीते दुआ करते थे। आजकल लोग अपने दरवाजों के सामने दीवारों में वो वाटर कूलर लगा देते हैं, ऊपर लिखते हैं हमारे वाले साहब के साले सवाब के लिए, और जिनको वो पाक लगता है पी लेते हैं, जो आराम समय तो पानी नहीं पीते, वो कुछ और ही पीते होंगे, पता नहीं क्या पीते होंगे। बाबा पानी कुएं में हो तो हलाल है, ऊपर आने से आराम तो नहीं हो जाता? जब कुएं में था तो साथ की मां के नाम लगा, और जब पानी बाहर आके वो वाटर कूलर में आया तो मेरे वालिद ग्रामी के नाम लगा है, तो क्या जुल्म मैंने किए? नाम ही लगाया ना उन्होंने, अपनी मां के नाम लगाया, और वहां तो शहादत भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, आपने गवाही दी उसकी। और ऐसे लगता है जैसे कुआं खुदा होगा तो ओपनिंग सेरेमनी भी सरकारे दो आलम सल के हाथों हुई होगी। नजायज काम होता आप कभी ना जाते ना काम कहते। जनाबे हजरत साद इब्ने उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु, उनकी वालदे मोहतरमा का वाकया इमाम बुखारी साहब ने सही बुखारी में जिल्द नंबर 1 सफा 387 में नकल फरमाया है। कहते हैं कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुजारिश की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी अम्मा जी हुज़ूर विसाल कर गई और मैं सदका करना चाहता हूँ, और मेरा दिल कहता है अगर मौके पर होता तो मेरी अम्मा जी जरूर मुझे को सदका खराज का हुक्म देती। पहली बात तो ये है कि अगर मैं अपनी माँ की तरफ सदका करूँ, अफयनफौहा इंतसदक्तु अनहा, अगर मैं उसकी तरफ सदका करूँ तो मेरी अम्मा जी जरूर को नफा होगा या नहीं होगा? मरने के बाद ये सवाल मरने के बाद हो रहा है उनके। और नाम फरमा हाँ, जो तू सदका करेगा तेरी माँ को नफा होगा। और ये नफा किन को होता है? लौ काना मुस्लिमा, लौ काना ये शर्त है, नफा मोमिन को होता है, काफिर को नहीं होता। और अगर कहे मरने के बाद दुआ नहीं करनी चाहिए तो कभी नहीं करनी चाहिए। क्यों? किसी की दिल आजारी नहीं करनी चाहिए, किसी की दिल आजारी नहीं करनी चाहिए, ये दिल आजारी है। एक आदमी कहते हैं मेरी दुआ नहीं कराता तो ठीक है, उस बेचारे को परेशान क्यों करना? उनको नहीं जनाब ठीक है, ये तो आपका दाया भरा था ना, तुम भी मरोगे दुआ नहीं करेंगे। क्यों? जब इसको माना ही नहीं है ये कि ये जायज है तो फिर क्या जरूरत है? कभी अगर एक आदमी काम को नजायज किया तो कभी उसके लिए नहीं करना। अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने है तो किसी को नहीं कहा कि दुआ ना करो। अब वो सहाबी अर्ज करते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब गुजारिश की आपने मुझे इजाजत फरमा दी है कि जो सदका खैरात करूंगा मेरी माँ को नफा होगा, तो या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाइनली मखरफन फौशेदो का इन्नी तसद्दक तो भी अनहा, या रसूल अल्लाह मेरे एक मिखराफ बाग है, इन हायती मिखराफा
मेरा एक बाग है, बाग का फल पका हुआ है और मैं आपको गवाह बनाना चाहता हूं, आप मेरे गवाह हो जाए, वो सारे का सारा बाग मैं अपनी मां की तरफ से खैरात करता हूं। सदकतुन अलैहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके गवाह बने जी। फतुल बारी शरा बुखारी जिल्द 5 सफा 496, उमदतुल कारी शरा बुखारी जिल्द 7 जुज 14 सफा 56, सही बुखारी से जिल्द नंबर 1 सफा 387, तहसीरुल बारी शरा बुखारी जिल्द 4 सफा 22, इन तमाम किताबों के अंदर ये वाकया मौजूद है कि उस सहाबी ने अपनी वालदा के लिए पूरे का पूरा बाग जो था वो तकसीम कर दिया। ये सारा क्या काम है? इसाले सवाब, खैरात, सदकात जी, ये इस्लाम में जायज है, लेकिन किन के लिए? ईमान वालों के। इसाले सवाब सिर्फ ईमान वालों के लिए करना चाहिए, किसी मुनाफिक काफिर मुशरक के लिए कतन जायज नहीं। ना उनकी नमाज पढ़ना जायज है और ना इसाले सवाब, ना दुआ उनके लिए जायज, कभी दुआ नहीं करनी चाहिए। क्योंकि तो जब अल्लाह ने मना किया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, तो किसी ऐसे शख्स के लिए जिसके लिए दुआ की मुमानियत है कतन दुआ नहीं करनी चाहिए और ना ही जनाजे में शरीक होना चाहिए। मोमिनों के लिए करें, ईमान वालों के लिए करें कि जो ईमान वाले हैं उनके लिए दुआएं करें, सदकात करें, खैरात करें जी, कुरान शरीफ पढ़ें, फल तकसीम करें जी, और जो भी ताकत तौफीक है। लेकिन ये बात याद रखें कि हमारे मुआशरा में ये सिलसिला चलता है, कहते हैं जी कि अब्बा जी का 40वां करना है तो पैसे भी नहीं है, चलो किसी से कर्ज पकड़ लो। बाबा जी आपको मालूम है कि हज कर्ज लेकर नहीं होता, हज नहीं होता, अगर पैसे नहीं तो हज फर्ज नहीं है, पैसे ही तो फिर हज होगा, और ये तो नफली इबादत है, इसके लिए कर्ज क्यों लेते हैं लोग? बरादरी का, बरादरी के सामने अपने नाक की इज्जत के लिए? इन मुआशरती नकायस ने हमें कितनी परेशानी मुबतला कर दी है। इमाम अहमद रज़ा रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा रिज़वे शरीफ में लिखा, फरमाते हैं कि 40वें का खाना अमीरों के लिए जायज नहीं। मैंने पूरी किताब लिखी 40वें पर, तकरीबन 100 सफ़े की किताब है कि 40वां कैसे होता है, इसका मकसद क्या है, ये क्यों किया जाता है, पूरी उसकी हिस्ट्री लिखी है मैंने, 40वां कहां से चला है पूरी हिस्ट्री उसकी मैंने लिखी है जी। और स्टार्ट में मैंने दे दी है कि 40वें की ज़ियाफ़त नहीं होती, 40वें की ज़ियाफ़त नहीं होती। ज़ियाफ़त तो खुशी की होती है, क्या मैयत की भी ज़ियाफ़त होती है? जब चीज 40वां होता है तो 40वें में औरतें आती हैं ऐसे बंठन के आती हैं जैसे जनाब अली किसी के बच्चे की शादी है, और लोग ऐसे आते हैं जैसे किसी के निकाह में शामिल हो रहे हैं, हालांकि वो मरा हुआ है उसका बाप, और मैयत की तो ज़ियाफ़त होती नहीं है। और वो जो खाना है उसका हक तो गरीबों मस्कीनों का है। इमाम मर्ज़ा रहमतुल्लाह अलैह ने फिर सफा नंबर ये 222 221 और 223 में दूसरी लिखते हैं, सफा नंबर 218 में उन्होंने लिखा है शरीफ के, अगर तुमने अमीरों को भी खाना देना है तो 40वें का नाम ना दो, तुम उसको मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम दे लो या शोहदाए करबला का नाम दे लो, शोहदाए इस्लाम का नाम दे लो, कि उनके नाम का जो खाना पका होगा वो अमीर आदमी भी खा सकता है। और ये क्या है, वालद फौत हो गया, बड़ा अमीर आदमी है, जनाब मेरी 6-6 खाने पक रहे हैं, नमाज पढ़ी कोई नहीं है, नमाज पढ़ता नहीं है, पता लगे कि बड़े चौधरी साहब ने जनाब मेरे अपने बाप का बड़ा 40वां किया है। अपने आप पर रहम करना चाहिए, वही पैसा दीन पर खर्च किया जाए और कर्ज लेकर ना किया जाए। और वही सच्ची बात है कि जब बहन भाई बाहर से आएंगे, कोई मुल्तान से आए, कोई गुजरात से आए, कोई सक्कर से आए, कोई पिंडी से आए, तो खाना तो उसको खिलाया जाता है, घर में आए मेहमान है खाने खिलाए जाते, ये तो नहीं होता कि उसको जाओ भी तुम होटल पे खाना खाओ, हमारे अब्बा जी 40 दिनों के फौत हो गए, 40 दिन के बाद तो शौक नहीं होता, वो तो दुआ का एक प्रोग्राम है जी, और दुआ भी 40वें के उनवान से है। शौक बुनियादी 3 दिन होता है,
औरत औरत मर जाए मर्द के लिए, बेटा मर जाए उसके बाप के लिए, बाप मर जाए उसके बेटे के लिए, बेटी के लिए, लेकिन औरत का जब शौहर मर जाए तो शोक 4 महीने 10 दिन होता है। ये पीरियड का फर्क है। और इस पीरियड के अंदर खुशी नहीं होती, ना 3 दिन में खुशी होती है और ना ही 4 महीने 10 दिन में खुशी होती है, लेकिन 40वें के दौरान शादी भी हो सकती है, सारा कुछ हो सकता है। एक नफली इबादत, उसके लिए कर्जा लेने की कहां लिखा हुआ है? मैं तो अल्लाह ताला की तौफीक से लोगों को ये तालीम देता हूं कि भी खाना मत पकाओ ढेर सारा, एक डिश पका लो बस, गोश्त डाल लो बिरयानी में या सादे चने वाले पुलाव पका लो, और वो जो पैसे तुमने देखों के ऊपर लगाने हैं ना, वो लिटरेचर तकसीम करो। लिटरेचर आज बड़ी जरूरत है लिटरेचर की, लोगों को कुछ पता नहीं है। बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग जो है अनपढ़ लोग फिर रहे, तालीम की जरूरत है। वो जो देगों की रोशनी में लोगों को, अमीरों को खिलाना है, गाड़ियों वालों को खिलाना है, वो गरीबों को मदरसे से बुला खाना खिलाए, घर वाले जो बहन भाई जो कर भाई उनको खाना दे और बाकी पैसों की किताबें तकसीम। अमीर लोगों ये स्टेप लेना चाहिए। जितना अमीरों ने नुकसान इस मामले में किया, गरीब तो बेचारा पिस गया, वो भी शर्मो शर्मी कर्जे लेकर अपने बाप का चीज़ों करके खुद मकरूज हो रहा है। वो मरा बाप है, मकरूज ये पीछे से हो गया। ये तालीम इस्लाम की नहीं है। अगर पैसे नहीं है दुआ ही सिर्फ काफी है, दुआ इस्तग़फ़ार। मैं तो बड़े बड़े अमीरों को कहता हूं कि तुम्हारे बाप का चरित्र है, अपने जो तुम्हारे मेहमान भाई थे मुल्तान गुजरात जिसे हैं उनको घर में खाना खिलाओ, और जितने 1000-2000 बंदा मस्जिद में आए इनको फल दे दो, क्योंकि एक साहबी ने पूरा बाग फलों का तकसीम कर दिया, और वो जो पैसे उनकी किताबें तकसीम करो ताकि लोगों को पता चले। और अल्लाह ताला ने अल्लाह की तौफीक से नाजीज ने इसाले सवाब पर एक किताब लिखी है, कुल शरीफ की किताब लिखी है, 40वीं की किताब लिखी है, अभी मैं किताब और लिख रहा हूँ कुल नफ्स ज़ायक़तुल मौत, वो भी इतनी मोटी किताब कंपोज हो गई, वो भी इंशाल्लाह छपेगी। और इन्हीं दिनों मैंने एक और किताब लिखी है बाबे सरकार रहमतुल्लाह की सीरत की, यूसुफ मिस्रे मोहब्बत, वो भी पढ़ने वाली किताब है। तो लिटरेचर पढ़े, मालूमात हासिल करें, तालीम हासिल करें, और फिर ये नफली इबादात वाजिबात फरैज हैं उनकी अहमियत को समझें कि ये काम क्या है, किस लिए करने चाहिए। इसाले सवाब करें, दुआ करें, खैरात करें, लेकिन कर्जा ना चलाए अपने, कर्जा लेकर नहीं है। और ये जो हमारे माशरे में होता है कि जब कोई आदमी मर जाता है तो कहते दूसरे दिन ये लड़के घर जो मरा है ना इसका बड़ा समधी खाना देगा, और तीसरे दिन वो फलां समधी खाना देगा, ये कोई नहीं इस्लाम के अंदर कानून। सिर्फ पहले दिन खाना नहीं पकता, बाकी खाना पके घर में। हाँ अगर कोई भाई बहन मोहब्बत करते हैं, कहते भाई ये रस्म के तौर पर नहीं है, ये कोई ना कटने का मसला नहीं है, तुम गमगीन हो और अपनी मोहब्बत हम तेरे लिए खाना तैयार करके देते हैं, तू आराम से बैठो, तुम्हें गम लगाओ, हम खाना तेरे बहन भाई को आके खिला देते हैं, ये और चीज है। और अगर कोई आदमी बहुत अमीर कबीर आदमी है जिसको पता ही नहीं पैसा कितना है, अगर वो लंगर खोल देता हो गरीबों खाना खाओ, तो सुभान अल्लाह बड़ी सी बात है। लेकिन कहते आओ अमीरों खाना खाओ, लोगों बताओ कहते आओ अमीरों खाना खाओ, मेरा प्यो मर गए ताटा भला हो जाए। बाबा पैसे का सही इस्तेमाल करें, सही जगह इस्तेमाल करें, सही तरीके से इस्तेमाल करें, दुआ करें, इस्तगफार करें, कुएं खोदें, मस्जिद बनाएं, मदारस बनाएं, है जी गरीबों को कपड़े दें, किताबें दें बच्चों को, है जी मकतब खोलें, है जनाब अली, और जितने भी ऐसे रफाई अच्छे अच्छे काम हैं वो करें, और इस सारे सवाब ऐसा मुस्तकिल काम हो कि जिससे हमेशा हमेशा उस मरने वाले को सवाब पहुँचता चला जाए। अल्लाह तबारक व तआला की हुज़ूर दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें इन बातों का फहम अता फरमाए और हम अपने मुआशरे को सही लाइन पर लेकर आए। एक आदमी के बदलने से एक दो आदमी बदल जाए, घर बदल जाता है। तो जब हम सही तौर पर चलेंगे इंशाल्लाह बड़ा इनकलाब आएगा, बड़ी तब्दीली आएगी। अल्लाह तबारक व तआला इन बातों की समझने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।